यहाँ तक हम पहुँच गए, 12 बजने वाले हैं और हमारा ये सफ़र अभी मज़ीद चलता हुआ। ऑटो थोड़ा जा रास्ता दे रहे हैं यार। इन ग्लेशियर पे चलना इंतहाई दुश्वार। हाफिज़ पानी की बोतल पकड़ी, मैं वीडियो बना रहे हैं। ये पानी का प्रेशर देखें। रियाद में ये स्टिक है, स्टिक की मदद से मैंने ये ग्लेशियर यहाँ से पार करना है।